और ये रहा हमारा स्पीकर और ये बैटरी है। तो चलिए अब इसे ऑपरेट कर देते हैं। तो देखिए मैं इसे ऑपरेट करने जा रहा हूँ। ये देखिए गाइस, बहुत ही बढ़िया यहाँ पर आउटपुट दे रहा है। ये देखिए। तो गाइज क्या हाल चाल है आप सबके। गाइज आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, क्योंकि आज हम सिर्फ 5 रुपए में एक बहुत ही बढ़िया एम्पलीफायर बनाने जा रहे हैं। तो गाइज ये एम्पलीफायर इतनी आवाज़ तो नहीं करेगा कि आपके डब्बे ही फट जाए, लेकिन बहुत अच्छी ऑडियो जरूर निकाल देता है। तो गाइज इस एम्पलीफायर को बनाने के लिए जो जो कंपोनेंट हमें चाहिए वो नीचे मैंने दिखाए हुए हैं। चलिए सबसे पहले मैं आपको कंपोनेंट बता देता हूँ, उसके बाद एम्पलीफायर बनाते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक हमें कैपेसिटर चाहिए। इसकी वैल्यू है 100 माइक्रोफैरड 25 वोल्ट। उसके बाद हमारे पास जो है मेन कंपोनेंट, ये है हमारे पास एक ट्रांजिस्टर। इसका नंबर है BC547। इसी से हम एम्पलीफायर बनाएंगे। और गाइस उसके बाद हमें 1 किलो ओम का रेजिस्टेंस चाहिएगा। तो मेन हमारे ये 3 कंपोनेंट है। बैटरी तो आप 3 वोल्ट की भी लगा सकते हो और 9 वोल्ट की भी लगा सकते हो, ठीक है गाइस। तो गाइस इसके प्राइस की बात कर लेते हैं। 1 रुपये का आपको ये आराम से मिल जाएगा इलेक्ट्रॉनिक शॉप से। 2 रुपये का आपको ये ट्रांजिस्टर मिल जाएगा और 2 ही रुपये का आपको ये कैपेसिटर मिल जाएगा। तो कुल मिला के गाइस काफ़ी सस्ता एम्पलीफायर है। तो चलिए अब इसको बना लेते हैं। तो गाइस सबसे पहले हमें ये 1 किलो ओम का रेजिस्टेंस की दोनों लेग को कुछ इस तरीके से मोड़ लेना है। ये देखिए मैं मोड़ चुका हूँ। और ये हमें इस ट्रांजिस्टर की पहली लेग और दूसरी लेग पे इस तरह से लगा देनी है, ठीक है गाइस। तो गाइस चलिए अब इस कैपेसिटर को लगा देते हैं। तो ये 25 वोल्ट 100 माइक्रोफैरड का कैपेसिटर है। तो इसकी जो प्लस वाली लेग है वो तो हमें यहाँ पर ट्रांजिस्टर के बीच वाले लेग पे लगा देनी है, और माइनस को हम ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है। तो चलिए इसको इस तरह से लगा देते हैं यहाँ पर। तो गाइस देख सकते हैं इस कैपेसिटर की माइनस लेग तो ये रही, प्लस हमने यहाँ पर बीच वाले पॉइंट पे लगा दी, ठीक है। तो चलिए अब आगे के कनेक्शन करते हैं। तो गाइज अब यहाँ पर ये ऑडियो केबल हम लगाएंगे। इसको गाइज ऑक्स केबल भी बोलते हैं। तो इसकी जगह आप ईयरफोन की लीड का भी यूज कर सकते हो, अगर आपके पास ये नहीं है। नहीं तो ये इलेक्ट्रॉनिक शॉप से आसानी से मिल जाएगा। तो गाइज इसके जो स्पीकर वाले लैग है वो तो कैपेसिटर की हमें यहाँ पर माइनस लैग पे लगाने हैं, और जो इसका ग्राउंड लैग है वो हमें लगाना तीसरी लैग पे। तो इस केबल में स्पीकर वाले तो ये रहे और ग्राउंड ये रहा। तो हम कुछ इस तरीके से इसको लगा देंगे, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मैं लगा चुका हूँ। ये हमारा ऑडियो केबल भी लग चुका है। ग्राउंड ये रहा और इसका स्पीकर वाले ये रहे वायर, ठीक है। अब चलिए इसमें बैटरी के वायर जोड़ते हैं और आउटपुट के लिए इसमें स्पीकर के वायर जोड़ेंगे, ठीक है। तो गाइस जैसे मैंने बोला यहाँ पर 9 वोल्ट का भी यूज कर सकते हैं हम, और 3.7 वोल्ट का भी हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं। फिलहाल हम 9 वोल्ट का ही यूज करेंगे। तो इसका कैप ये रहा। तो चलिए इसके कनेक्शन में बता देता हूँ आपको। तो गाइस 9 वोल्ट का हमें माइनस तो यहाँ पर लगाना है, जहाँ पर हमने ऑक्स केबल का माइनस लगाया, और प्लस को हम सीधा स्पीकर में दे देंगे, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो मैं इसको कुछ इस तरीके से लगाऊंगा। ये देखिए माइनस में लगा चुका हूँ, ये प्लस बचा। अब चलिए स्पीकर के वायर लगा देते हैं। तो गाइस स्पीकर हमारा ये रहा। ये दोनों पॉइंट आप स्पीकर के वायर देख सकते हो। तो इनमें से एक वायर तो हमें सीधा प्लस के साथ यहाँ पर जोड़ देना है, कुछ इस तरीके से। ऐसे ये प्लस के साथ जुड़ जाएगा, और एक वायर को हमें यहाँ पर देना है फर्स्ट लेग पे, ठीक है। तो चलिए लगाते हैं। तो गाइज प्रोजेक्ट हमारा बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं सारे कनेक्शन हो चुके हैं। तो चलिए अब इसे यहाँ पर इनपुट देते हैं। तो गाइज जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं ये मेरा कंप्यूटर है। तो इसी से हम यहाँ पर इस हमारे एम्पलीफायर को ऑपरेट करेंगे, ठीक है। अब देखिए ये रहा इसका केबल। तो चलिए अब इसे कंप्यूटर में इसमें लगा देते हैं, ठीक है गाइज। तो इसका जो ऑडियो जैक है वो ये रहा यहाँ पर। ये देखिए मैं लगा चुका हूँ, ये देखिए। और ये रहा हमारा स्पीकर और ये बैटरी है। तो चलिए अब इसे ऑपरेट कर देते हैं। तो देखिए मैं इसे ऑपरेट करने जा रहा हूँ। ये देखिए गाइस बहुत ही बढ़िया यहाँ पर आउटपुट दे रहा है, ये देखिए। तो गाइस चलिए दूसरा गाना सेलेक्ट करके देखते हैं।
तो चलिए मैं दूसरा गाना सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये हमारा दूसरा गाना सेलेक्ट हो गया, आप देख सकते हैं। तो गाइज ओवरऑल हमारा एम्पलीफायर बहुत ही अच्छा है और बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पर 9 वोल्ट पे भी बहुत अच्छी आउटपुट दे रहा है। और यहाँ पर सिर्फ एक ही ट्रांजिस्टर का हमने यूज़ किया, वो है BC547। तो गाइज बहुत ही बढ़िया एम्पलीफायर है, बहुत छोटा सा एम्पलीफायर है, 5 रुपये में बन जाता है। तो इसे आप ज़रूर बनाना। और गाइज आज की वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो गाइज अगला एम्पलीफायर मैं इससे बहुत ही ज़्यादा पावरफुल लेके आने वाला हूँ, तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखना, उसे मैं बहुत ही जल्द लाऊंगा। तो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।